बारिश में बह गया करोड़ों के ब्रिज का स्ट्रक्चर। दुर्ग जिले के सरनी घाट पर बनाया जा रहा था पुल, घटिया निर्माण का आरोप। छत्तीसगढ़ के दुर्ग जिले धमधा ब्लॉक के अंतर्गत 16.40 करोड़ रुपए की लागत से बन रहे ब्रिज के एक हिस्से का स्ट्रक्चर पहली बारिश में बह गया है। बुधवार सुबह जब लोग नदी का जल स्तर देखने गए थे, तभी अचानक ब्रिज के स्ट्रक्चर नदी में समा गया। इतनी बड़ी घटना हो जाने के बाद भी मौके पर न तो पीडब्ल्यूडी का कोई अधिकारी पहुंचा, न ही ठेकेदार। शाम को पीडब्ल्यूडी सेतु निर्माण की ओर से जारी एक पत्र में मामले पर सफाई दी गई। कहा गया है कि ब्रिज के 15वें स्पान के स्टेजिंग और सेटरिंग का ढांचा बहा है, शेष ब्रिज को नुकसान नहीं पहुँचा है।